हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। मेरा नाम है पवन और आप देख रहे हैं इंटीरियर वर्क। तो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इंटीरियर वर्क वुडवर्क में। दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं ये जो टीवी यूनिट है कितना खतरनाक लग रहा है और इसका जो प्राइस वगैरह होता है सब चीज़ हम इसमें बात करने वाले हैं। और क्या मटेरियल लगा है इसमें दोस्तों, देख सकते हैं गोल्डन कलर का यहाँ पे हैंडल है और क्या ही खूब लग रहा है दोस्तों गोल्डन कलर। और इसके बाद यहाँ पे माइका जो है दोस्तों वो भी लाल में है और वो भी एकदम रेसेदार है। दोस्तों, यहाँ पे जो प्राइस होने वाला है इसका दोस्तों, इसके भी हमें डिस्क्रिप्शन में लिख देंगे दोस्तों क्या प्राइस हो गया, क्या आपको इसको बनाने में कितना खर्च आ जाएगा आप सबका। तो दोस्तों, वीडियो में अगर आप लोग अभी पहली बार आए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे ज़रूर सेट कर लें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे माल वगैरह मेरा कटिंग हो रहा है और यहाँ पे इसके बाद दोस्तों सारा माल वगैरह कटिंग करेंगे। ये जो है दोस्तों कैबिनेट, इसको हमने पार्ट बाय पार्ट करके दिखाया है कौन सा पार्ट कहाँ लगना चाहिए और कौन कौन सा पार्ट जो है आपको बनना चाहिए कैसे। तो इन सब चीज़ों की बात की इसमें दोस्तों, वीडियो को आप ध्यान से ज़रूर देखिएगा। तो मैं मिलता हूँ वीडियो के एंड में दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पे माल वगैरह कटिंग हो सकता है और यहाँ पे आप और देखिए दोस्तों 3-4 पार्ट में जो कैबिनेट है, पहले ऊपर का बॉक्स बना है, फिर नीचे का, फिर बीच का, फिर साइड का। तो दोस्तों बहुत सारा काम है इसमें, आपको सीखने लायक है। अगर आप देखते हैं पूरा ध्यान से तो बहुत सारा चीज़ आप यहाँ पे सीख सकते हैं। तो जो भी भाई लोग हमारे फेसबुक पेज पे भी देख रहे हैं, फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए क्योंकि और भी इंटीरियर वर्क फर्नीचर से रिलेटेड सारा वीडियोस यहाँ पे मैं डालते रहता हूँ। तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और फॉलो जरूर कीजिएगा मेरे वालों। चलिए दोस्तों मिलते हैं वीडियो के अंदर।
दोस्तों गैस पंप लगा रहे हैं और गैस पंप लगाने के बाद यहाँ पे दोस्तों मेरा जो है टीवी कैबिनेट बिल्कुल तैयार हो जाएगा। शीशा वगैरह सब कुछ लग चुका है। देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से मैंने इसमें काम किया। शुरू से अगर आप लास्ट तक देख रहे हैं तो बिल्कुल आपको सब कुछ बारीकी से समझ में आ गया होगा कौन सा काम कब किया हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों तैयार होने के बाद कुछ इस तरह से लग रहा है और कितना खतरनाक लग रहा है मेरे भाई लोग। कमेंट करके बताइएगा आपको कौन सा पार्ट कैसा लगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो वहाँ भी हमें फॉलो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके इंटीरियर वर्क वुड वर्क रिलेटेड सारा वीडियोस मैं लेके आते रहता हूँ। हर सामान इंस्टॉलेशन का और फिटिंग का, क्या सामान आपको नया आ रहा है, क्या आपको फिटिंग कैसे करना है, इन सब चीज़ का वीडियो लेके आते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट।